टोमेटो ऑमलेट बनाना बहुत ही आसान है। अभी बारिश शुरू हो रही है, इसके दौरान हम ऐसे गरम गरम जब ऑमलेट खाएंगे तो बहुत अच्छा लगता है। 3 यहाँ पर अंडे लिए, उसमें धनिया पाउडर डाल दिए आधा चम्मच, और उसके बाद 3 चुटकी नमक डाल दिया है। 1 अंडे को 1 चुटकी इसके हिसाब से। उसमें टोमेटो, प्याज, धनिया पत्ता डालना है हरा वाला, और अच्छे से फेंट लेना है। और उसके बाद पैन में अच्छे से दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेना है। हमारी रेसिपी तैयार है। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, और सबसे जल्दी नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर भी क्लिक करें। बहुत ही अच्छे से बन जाता है, बहुत ही बढ़िया लगता है। आप देख सकते हैं सुनहरा रंगों से आ गया है। एक बार बनाकर ज़रूर देखिए। शुक्रिया।